आर्यन केल्विन वर्सेस विराट कोहली। फॉलोवर में तो आगे जाएगा आज नहीं तो कल, और आर्यन केल्विन का नाम लेते ही वीडियो हो जाता है वायरल। स्टोरी में बदमाशी तुम चाहते हो, मैं तो सीने के अंदर उतार देता हूँ गोली। और इंस्टा का किंग एक ही है जिसका नाम है किंग कोहली। तो चलो फिर आज देखते हैं कि किसके ज्यादा फैन हैं। विराट कोहली वाले फॉलो एंड सब्सक्राइब करें। आर्यन केल्विन वाले वीडियो को लाइक करके कमेंट करें।